हेलो गाइस, हम सर्दी या गर्मी के मौसम में जब हम छींकते हैं तो छींकने को हम सामान्य क्रिया मानते हैं और हम सोचते हैं कि ये क्रिया सामान्य है। लेकिन गाइस, आपको जानकर हैरानी होगी कि जब हम छींकते हैं तो हमारे पूरा शरीर का सभी अंग क्रिया करना बंद कर देते हैं, ओनली दिल के अलावा। ये जानकारी कैसी लगी? वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।